हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सुरभि गुप्ता, योर पीडियाट्रिशियन। आज हम लेकर के आए हैं फिर से एक और नया टॉपिक। ये रिलेटेड है जो कि आपकी बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं उन्हीं से। सब लोग यही पूछ रहे हैं कि डकार दिलाना क्यों ज़रूरी है, कैसे दिलाएं और इस नहीं दिलाने से क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। आज हम इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। डकार यानी कि बर्थ कराना बच्चे को क्यों ज़रूरी है, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और कैसे कराएं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये टॉपिक। सब्सक्राइब करें मेरे आई केयर माई चाइल्ड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं जानने के लिए अपने बच्चे की हेल्थ के बारे में सबसे पहले। देखिए, बच्चे को जब हम फीड कराते हैं तो नॉर्मली आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हो या बाद में चल के जब आप बॉटल से या कटोरी स्पून जैसे भी बच्चे को फीड कराते हो तो बच्चा एक जल्दी पेट में लेता जाता है। तो जब बच्चा सक करता है फीड को तो उसके साथ क्या होता है, हवा भी अंदर जाती है। तो जब बच्चा हल्का सा लेटा हुआ है और सिर उसका ऊंचा है, नॉर्मली जो फीड कराने की पोजीशन है वो यही होनी चाहिए। मैं आपको ये डमी के थ्रू बताती हूँ। जैसे ये हमारा बेबी है तो बेबी का जो हेड पोजीशन है हमेशा ऐसे होनी चाहिए। जब आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराते हो या किसी कारणवश अगर ब्रेस्ट फीड नहीं करा पा रहे हैं, हम बच्चे को बॉटल फीड करा रहे हैं, तो भी सिर हमेशा बच्चे का ऊंचा होना चाहिए। और यह ध्यान रखना चाहिए कि जब सिर ऊंचा है तो बच्चे की जो गर्दन है वो मुड़ी ना हो, स्ट्रेट रहे। आपने बच्चे को जब भी फीड कराया उसके साथ हवा जाती जाती है। फिर क्या होता है, अचानक आपने बच्चे को फीड कराया और ऐसे ही रहने दिया, हमने उसे बर्प नहीं कराया, उसे डकार नहीं दिलाई। फिर आप बच्चे को एकदम से स्ट्रेट करते हैं थोड़ी देर बाद और बिना डकार दिलाए अचानक से कभी भी बच्चे को स्ट्रेट किया तो कभी कभी या कई बार ऐसा होगा कि बच्चा दूध निकाल लेता है, बहुत सारा बाहर दूध गिरा देता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो बच्चे ने हवा अंदर ली है, हवा देखिए लाइट होती है, वो ऊपर ही आएगी। तो जैसे ही बच्चा स्ट्रेट पोजीशन में आता है वो हवा ऊपर आती है और मुंह के द्वारा बाहर निकलती है। उस प्रेशर के साथ जो मिल्क भी था, जो भी डाइजेस्ट नहीं हुआ या सेमी डाइजेस्टेड है, वो कर्ड के फॉर्म में या प्योर मिल्क के फॉर्म में ही बाहर आ जाता है। इसको हम रिगर्जिटेशन बोलते हैं। और ये एरोफेगी एक प्रक्रिया होती है, वो होती है हवा का अंदर जाना। उसकी वजह से ये बच्चे को रिगर्जिटेशन या वॉमिटिंग या उल्टी हो जाती है। ये कई बार हो सकता है या लगभग हर बार हो सकता है अगर आप बच्चे को डकार नहीं दिलाएंगे। और धीरे धीरे ऐसे बच्चे की जो फूड पाइप है, जो खाने की नली है, उस पर असर पड़ेगा। जो बच्चे के पेट में पित्त बनता है वो बार बार बच्चे की जो फूड पाइप है उसे जलाएगा। तो ये चीज़ सही नहीं है और लॉन्ग टर्म में चल के बच्चे को बहुत ज़्यादा एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम हो सकती है और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो बच्चे को बर्प कराना बहुत ज़रूरी है। ये साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो मैंने आपको बताई दिए। लॉन्ग टर्म में जाकर के बच्चे के पेट का जो भी डाइजेशन है, पाचन क्रिया है, वो सही नहीं रहेगी। तो उसको सही रखने के लिए हमें शुरुआत से ही ध्यान देना है। साथ में जितना बच्चे ने दूध पिया उसमें से आधा तो निकाल ही दिया, तो बच्चे का वजन कैसे बढ़ेगा, बच्चे को पूरी ताकत कैसे मिलेगी। इसीलिए दूध पिलाने के बाद डकार दिलाना बहुत ज़रूरी है और उसके कई सही तरीके हैं जो आप अपनाएंगे तो बच्चे को फायदा हो। तो ये जानना ज़रूरी है कि पाचन ये डकार दिलाने के सही तरीके क्या हैं, हम बच्चे को कैसे बर्प कराएं। जब भी आप बच्चे को फीड कराएं, ध्यान रखिए हर बार दूध पिलाने के बाद बच्चे को डकार दिलानी ही है। ऐसा नहीं है कि एक दो बार ऐसे छोड़ दिया, एक दो बार दिला दिया, नहीं, ये काम आपको ज़रूर करना है। और यहाँ पर मैं एक मदरहुड को सपोर्ट करने के लिए एक बात कहना चाहूँगी, ये हमारे सारे फैमिली मेम्बर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखिए, जो नई जच्चा है, नई माँ बनी है, वो बहुत ऑलरेडी काफ़ी एक पेन में होती हैं। बच्चे को फिर फीड भी कराना है बैठ करके, वो थक जाती हैं और बच्चा फीड लगभग 15-20 मिनट, कई बार आधे घंटे तक करता रहता है, माँ बैठी रहती हैं, तो वो ऑलरेडी थक गई हैं। तो फादर हैं या मदर इन लॉ, सिस्टर इन लॉ या मदर सिस्टर जो भी घर पर हैं, कोई भी फैमिली मेम्बर बच्चे को डकार दिला सकता है, बर्प करा सकता है। और इसीलिए ये वीडियो जो भी देखे ये बात आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सभी की है, सिर्फ माँ की नहीं है। जब बच्चे ने फीड कर लिया, आप बच्चे को 3 पोजीशंस में बर्प करा सकते हैं। मैं तीनों आपको 1 बाय 1 बताती हूँ। सबसे पहले बेबी ने फीड किया, आप उसको अपने कंधे से लगा सकते हैं। ध्यान रखिए, बच्चे ने अभी फीड किया है, उसके पेट में ताज़ा ताज़ा एकदम दूध है, तो बहुत
आराम से बच्चे का पेट ना दबे ये ध्यान रखते हुए बच्चे को कंधे से ऐसे लगाना है और धीरे धीरे उसके ऊपर से नीचे हाथ को सहलाते रहना है। ऐसे आप करेंगे तो धीरे धीरे से करके जो गैस अभी अंदर गई थी, जो हवा अंदर गई थी, वो धीरे धीरे करके बाहर आ जाएगी। और आपको पता ही है कि बर्प की कैसे आवाज होती है, जैसे ही बच्चा वो आवाज ले इसका मतलब बच्चे ने ले लिया है। अगर तुरंत बच्चा डकार ले लेता है फिर भी थोड़ी देर सहलाते रहें, हो सकता है अभी पूरी हवा ना निकली हो, पूरी तरह से बच्चे को आराम ना मिला हो, तो आप इस पोजीशन में बच्चे को बर्प करा सकते हैं। और इस पोजीशन में फादर या जेंट्स पर्सन ज्यादा आराम से करा पाएंगे बर्प, क्योंकि जो मदर का ब्रेस्ट होता है उससे कई बार बच्चे का पेट दबने का डर रहता है। इसीलिए बहुत ध्यान रखना, अगर मदर या लेडीज कोई बर्प करा रही है तो बच्चे का पेट ना दबे, इस चीज का जरूर ध्यान रखें। दूसरा, हम बच्चे को सिटिंग पोजीशन में भी करा सकते हैं। बेबी बहुत छोटा है फिर भी आप उसको पूरे सहारे से ऐसे बिठा सकते हैं अपनी थाइज पर और बच्चे की गर्दन संभालते हुए ऐसे करके, देखिए ये डमी थोड़ा सा छोटा है लेकिन बेबी इससे बड़ा होगा, ठीक है। तो बच्चे की गर्दन संभालते हुए हम उसको होल्ड करेंगे और पीठ को ऐसे ऐसे सहलाएंगे, या फिर हम उसको जो अपना पैर है उसे भी हिलाते रहेंगे और बटक्स पे ऐसे धीरे धीरे ऐसे थपकी देंगे, तो भी बच्चा बहुत अच्छा बर्प कर लेता है। और इसे एक साइड पोजीशन में ही आप बर्प करा सकते हैं, पूरी बॉडी की जरूरत नहीं पड़ती है। और इस पोजीशन में बच्चे का पेट भी कम दबता है, तो ऐसे करने से भी बच्चा बर्प कर लेगा। ये हो गई हमारे सेकंड पोजीशन। अब आप बच्चे को लेटे में भी करा सकते हैं। लेटे माने कैसे? प्रोन पोजीशन में, पेट के बल। अब पेट के बल है तब भी बहुत ध्यान रखना है कि बच्चे का पेट ना दबे। आप बहुत हल्के हाथों से अपनी हथेली को पेट के ऊपर ही रखेंगे, बच्चे की गर्दन को साइड में रखेंगे, बहुत ध्यान रखेंगे कि उसकी नाक ना दब रही हो या उसको सांस लेने में कोई प्रॉब्लम ना हो, और ऐसे हल्का सा उसको झुलाते हुए या ना भी झुलाएं, पीठ पे ऐसे थपकी देते रहेंगे। ऐसे करने से भी बच्चे का टमी टाइम भी हो जाता है। टमी टाइम के बारे में मैंने आपको बताया ही हुआ है, और बच्चे का जो डाइजेशन है वो भी अच्छा होता है और साथ के साथ हवा भी निकल जाती। तो ये हो गई थर्ड पोजीशन। आप इस पोजीशन में भी बच्चे को बर्प करा सकते हैं। इस प्रक्रिया में लगभग 5 से 10 मिनट लग जाते हैं। अक्सर बच्चे इतने टाइम में बर्प कर ही लेते हैं। नहीं किया है तो कराना ही कराना है। कई बार बच्चों को कभी कभी टाइम लग जाता है, जब भी आप छोड़ देंगे तो बच्चा उल्टी ले ही लेगा, इसीलिए इसका जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो गई 3 पोजीशंस। होप आप लोग समझ गए होंगे कि डकार दिलाना क्यों जरूरी है, उसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं और क्या सही तरीके हैं। आप पूरे रूटीन में हर बार इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपके बच्चे की जो बाद की प्रॉब्लम्स हैं वो सही हो जाएंगी और आपको प्रॉब्लम्स नहीं फेस करनी पड़ेंगी। याद रखिए, माँ बनना एक बहुत ही अच्छा वरदान है। आपका बेबी आपके लिए बहुत सारी हैप्पीनेस लेके आता है, और ये छोटी छोटी चीज़ों का जब आप ध्यान रखेंगे अपने रूटीन में तो आपका बेबी भी नहीं परेशान होगा और आप भी परेशान नहीं होंगे, और ये जो फीडिंग वाला टाइम है आप अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। तो आप अपनी मदरहुड को एंजॉय करिए, और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए मैं सॉल्यूशंस बताती रहूंगी। होप आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए मेरे iCareMyChild चैनल को। मेरी वेबसाइट भी है iCareMyChild.co.in। आपकी जो भी क्वेरीज हैं प्लीज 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 वहीं पर जाकर के अपनी क्वेरीज पूछिए, मैं वहां पर जल्दी से जल्दी आंसर देने की कोशिश करती हूँ। थैंक यू वेरी मच।